बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, क्या हाल है। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, हंसदे रहो ते वसदे रहो और जी देखते रहें निकी कुड़ी किचन। आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं निकी कुड़ी के किचन में। जी आया नू और वेलकम। आज बहुत ही मजेदार, मुनफरिद, स्पाइसी और दिलकश और दिलफरेब रेसिपी हम लोग लेके आए हैं जी, जिसको आपने खाना है और करना है वाह वाह, और बनाने वाले की हो जानी है बल्ले बल्ले। आपने सारे शवार में बर्गर, जिंगर, सैंडविच सब कुछ भूल जाना है। बाजार वाली तमाम चीजें आपने बुला देनी है। नाज़रीन, जब आपने ये रेसिपी बनानी है तो देर किस बात की है, तो आप जरूर ये रेसिपी बनाइएगा। उससे पहले आपको ये सारी वीडियो देखनी पड़ेगी, ये रेसिपी कैसे बनी है। हाँ जी, वो माए हो जाए जी ये रेसिपी बनाने के लिए तैयार, जिनके बच्चे कुछ नहीं खाते फिंगर और बर्गर और पिज्जे के अलावा, तो उनको ये रेसिपी बना के खिलाएं। और जिस तरह से जी मानसून का मौसम सीजन चल रहा है उसमें बनाएं लंच के वक्त और मजे के साथ आप लोग ये खाएं रेसिपी। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम आ जाते हैं जी अपनी रेसिपी की तरफ और रेसिपी करते हैं जी स्टार्ट। और चुन्ने मुन्ने नन्हे मुन्ने बच्चे जो है वो हो जाए तैयार। ये ले जी, हमने ले लिए हैं जी घर में पड़े हुए आलू और बॉयल करके रख ली हैं। और हमने इसमें अब जी ऐड करना है ये सूखा धनिया। अच्छी तरह से आपने इसको मसल लेना है अपने हाथों के साथ सूखे धनिया को। उसके बाद ये मैंने काट के रखे हैं प्याज ऑमलेट स्टाइल में, वो मैंने डाल दिए हैं। और उसके बाद हरा धनिया और हरी मिर्चें वो भी मैंने काट के रखी हैं। अब इसमें हल्दी ऐड कर दी है, हल्दी के बाद लाल मिर्च ऐड कर देंगे थोड़ी सी, और ये थोड़ी सी आप काली मिर्च ऐड करें। इसके बाद हम ऐड करने लगे हैं ये दड़ा मिर्च, और ये हम थोड़ा सा जीरा ऐड करने लगे हैं इसके अंदर। अगर आप इसको कूट के मतलब इसका जो पाउडर है वो भी ऐड कर सकते हैं। और ये नमक जो है खाने की जान, ये ऐड कर दिया है हमने। और ये खाने की शान भी है, इसके बगैर खाना आपका जो है वो सही नहीं बनेगा अगर नमक आपका कम या ज्यादा हो जाएगा। तो इस तरह से हमने इनको मैश कर लेना है। बॉइल्ड आलू आप ले लें, अगर आप उसको पहले मैश करके रखना चाहते हैं तो पहले मैश कर लें, और अगर आप इस तरह से मसाले ऐड करके मैश कर लें तो इस तरह से आपका मसाला जो है वो तैयार हो चुका है और ये चिपकेगा नहीं। अब तो अब हम आ जाते हैं ब्रेड की तरफ, और अब हमने ब्रेड ले ली है और ये चारों कोनों से आपने इसका जो एक्स्ट्रा है वो काट देना है। इस तरह से इसके किनारे काटने के बाद आपने ये ब्रेड रख लिए हैं जी। मैंने ले ली है 6 ब्रेड और उनको इस तरह से मैंने काट के साफ करके रख लिया है। इनके किनारे आपने फेंकने नहीं है, वो बहुत ही यूजफुल होंगे आपके लिए, उनसे आप क्रम्स बना सकते हैं। और फिर हमने आलूओं का मसाला लेके इस तरह से आपने इसकी टिक्कियां जो है वो बना लेती हैं। स्नैक्स आप लोगों ने इस तरह से आप इसके बना लेने हैं। और इस तरह से मैं ये देखें, इस तरह से हमने ये स्नैक्स बना लिए, ये देखें ये शेप में आपने बना लेने हैं। और उसके बाद ये आपने बहुत ही अहम इसका हिस्सा है वीडियो का, इसको लाजमी देखें। आपने क्या करना है नाजरीन, आपने ले लेना है एक बर्तन में पानी, और सिर्फ इसका जो निचला हिस्सा है ब्रेड का वो आपने पानी में डिबोना है, ऊपर वाला जो हिस्सा है उसको गीला नहीं करना। पानी में एक हिस्सा डिप करने के बाद उसके बाद जो आपने ये बना के रखे हैं मिनी रोल आलू के, वो आपने टिक्कियां इसके ऊपर इस तरह से रख देनी है। और फिर आपने इस तरह से इसको फोल्ड कर लेना है। आराम से आपने फोल्ड करके ये देखे एक बहुत ही प्यारा सा मिनी रोल जो है वो आपका तैयार हो चुका है विद ब्रेड। और इस तरह से आपने करते जाना है। अब ये मैं दूसरा रोल जो है वो इसी तरह से तैयार करने लगी हूँ। देखें सिर्फ इसका जो आपने एक ही सा पानी में डिप किया, उसके अंदर आपने अपने आलू वाला जो है स्नैक्स रखा, टिक्की रखी, और उसके बाद फिर आपने इसको अच्छी से फोल्ड कर लिया। इस तरह से आपके ये स्नैक्स जो है ब्रेड और पोटैटोस के वो तैयार हो जाएंगे। और अब आ जाता है जी मरहला इनको फ्राई करने का। आपने ले लेना है एक पैन, उसमें डाल देना है जी ऑयल। और ऑयल अगर आप चाहें तो पैन है वो भर के भी ऐड कर, तो आप इतना ऑयल ना इस्तेमाल करें, थोड़े से ऑयल में आप इस तरह भी बना सकते हैं कि जिस तरह मैंने बनाया है, बचत की बचत और ऑयल फ्री भी होंगे और ज्यादा ऑयल भी नहीं लगेगा आपका महंगाई के इस दौर में। तो इस तरह से ये देखें मैंने 3 स्नैक्स इसमें डाल दिए हैं और अब ये फ्राई हो चुके हैं। और नाजरीन, अब आप बताएं मुझे आज की रेसिपी आपको किस तरह की लगी है। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी, और बहुत ही मजेदार सी ये रेसिपी मैंने आज बनाई है स्पेशल आप लोगों के लिए। तो अब आपका फर्ज ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें। और मजीद इस तरह की मजे की रेसिपीज के लिए देखते रहें निकी कुड़ी किचन। और नाजरीन, आप ये रेसिपी बनाएं और अपने बच्चों को खिलाएं, लंच में इंजॉय करें, और साथ में लें जी केचप, या आप बनाएं पुदीने और दही की मजेदार सी चटनी, और आप इसको सर्व करें अपने मेहमानों को। और दाद
वसूल करें। ये देखें नाज़रीन, अभी मैंने इसको टच करके आपको दिखा रही थी कि इसमें जरा भी ऑयल जो है वो नहीं है। अभी मैं आपको आगे जाके दिखाऊंगी कि होता है ना कि ब्रेड में से ऑयल जो है वो टिपकना शुरू हो जाता है, लेकिन इस तरह का कोई भी सीन इसमें नहीं है, क्योंकि मैंने पैन जो था वो भर के ज्यादा वो मैंने फ्राई नहीं किया था। अब मैं जी करती हूँ, ये देखें अब कोई ऑयल निकला है इसमें, बिल्कुल खुश्क और खस्ता और क्रंची है ये पोटैटो स्नैक्स जो है हमारे ब्रेड के। और अब मैं टेस्ट करके आपको बताती हूँ ये कितने ही मजेदार और शानदार और आला बने हैं। यमी, बहुत ही मजेदार है नाज़रीन। आज इनको तो आपने ट्राई करके ही छोड़ना है और मेरी मेहनत को जाया नहीं करना। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आप करें जी इंजॉय क्रंची ब्रेड मिनी रोल रेसिपी और मुझे दें इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।